हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। उम्मीद है आप लोग बहुत मज़े में होंगे और आपकी दुआओं से मैं भी बहुत ठीक हूँ, बहुत मज़े में हूँ इंशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। भाइयों, आपके लिए मैं बहुत ही कामयाब नुस्खा लेके आया हूँ आज। ये जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये पहाड़ी अजवाइन का पौधा है। ये हर बीमारी में काम आने वाली औषधि है। इसका खासकर उपयोग नज़ला ज़ुकाम के लिए किया जाता है। आज हम आपको इससे बनने वाले एक औषधि के बारे में बताएंगे। तो चलते हैं उस नुस्खे की तरफ। आपको क्या क्या लेना है, ये रहा हमारा नुस्खा। ये पहाड़ी अजवाइन के पत्ते हैं। ये 4 से 5 पत्ते ले लें इसके। और ये चाय की पत्ती है जो अक्सर हर किसी घर में मिलती है, हर आदमी पीता है इसको चाय बनाकर। ये जो है, ये लौंग है, मसालों में इस्तेमाल होती है, हर किसी घर में, हर किसी की रसोई में मिल जाएगी। और ये काला नमक है। काला नमक जो है आप स्वाद अनुसार ले सकते हैं। लौंगे 5 से 6 ले सकते हैं और आधा चम्मच चाय की पत्ती ले सकते हैं। अच्छा, ये इसमें स्वाद बढ़ाने के लिए नींबू डाल सकते हैं, स्वाद अनुसार जितनी ज़रूरत हो इतना इस्तेमाल कर सकते हैं। ये करीब 2 कप पानी लें और उसमें अच्छी तरह से उबालें इसे। उबालने के बाद ठंडा करने के लिए रख दें। ठंडा होने के बाद में इसे रोज़ाना सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम भी ले सकते हैं। इससे जो है नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, गले में खराशें दूर होंगी और पेट की चर्बी, पेट का बादीपन, बदहजमी, गैस जैसी बीमारियों को भी दूर करता है। एक बार इस नुस्खे को आजमा कर देखें और आपको कितना फ़ायदा मिला ये हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। बहुत बहुत धन्यवाद।